لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون صلاة على محمد وآل محمد محترم سامعین کرام سورہ مبارکہ یونس اور اس کی 35ویں آیت ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ قل هل من شركائكم من يهدي الى الحق اے حبیب آپ کہہ دیجئے ان مشرکین سے کہ اللہ کو چھوڑ کر تم جنہیں اللہ کا شریک قرار دیتے ہو کیا وہ ہستیاں حق کی طرف دعوت دیتی ہیں قرآن مجید کا یہ انداز اور بالخصوص توحید پروردگار کے اوپر قرآن مجید میں جتنی دلائل پائے جاتے ہیں وہ تقریباً تمام دلیلیں وجدانی دلیلیں ہیں وجدانی دلیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے نفس میں اس دلیل کو محسوس کرے یعنی انسان اس دلیل کو سنتے ہی اس کا نفس اس کو قبول کر لے تو اگرچہ کہ سوالیہ انداز ہے خداوند کریم کا کہ یہ جو شریک ہیں جنہیں تم اللہ کا شریک قرار دیتے ہو یہ جو تمہارے ہاتھ کے بنے ہوئے بت ہیں جن کی تم پرستش کرتے ہو عبادت کرتے ہو کیا یہ حق کی طرف دعوت دیتے ہیں یہ شریک تو اتنے محتاج ہیں کہ خود سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل بھی نہیں ہو سکتے وہ ہستی جو خود ہدایت کی محتاج ہو وہ کس طریقے سے دوسروں کی ہدایت کر سکتی ہے قل اللہ یہدی للحق حبیب آپ کہہ دیجئے کہ فقط اللہ ہے جو حق کی طرف ہدایت کرتا ہے افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یہدی الا ان یہدا اب اس کے بعد جو آیت کا یہ والا حصہ ہے یہ قانون کلی ہے کہ وہ ہستی کہ جس کی ہدایت من لدنی ہو جس نے کسی اور سے ہدایت نہ لی ہو ہدایت اس کی ذات کا حصہ ہو آیا وہ ہستی زیادہ سزاوار ہے کہ اس کا اتباع کیا جائے اس کی پیروی کی جائے یا اس کے مقابلے میں وہ ہستی
जो जलालत और गुमराही की तारीकियों में घूम रही हो, मगर ये कि कोई उसका हाथ पकड़कर उसको गुमराही से निकालकर हिदायत की तरफ ले आए, यानी वो खुद हिदायत पर नहीं है, उसकी ज़ात ऐन हिदायत नहीं है, वो खुद गुमराह है, वो खुद हिदायत का मोहताज है। जो हस्ती खुद हिदायत की मोहताज हो, आया उसकी इत्तबा करनी चाहिए या उस हस्ती की इत्तबा करनी चाहिए जो ऐन हिदायत हो? फ़मा लकुम कैफ़ तहकुमून, पस तुम्हें क्या हुआ है, तुम कैसा हुक्म सादिर करते हो? यानी कुरान मजीद का ये अंदाज़ इंसान की अक़ल को झंझोड़ने वाला है कि ज़रा अपनी अक़ल को बरूए कार लेकर आओ, खुदा ने तुम्हें खुदा ने तुमको अक़ल से नवाजा है, इस अक़ल को इस्तेमाल करते हुए ज़रा अपनी अक़ल पर इस सवाल को रखो और दो हस्तियों को अपने सामने रखो, एक की हिदायत ज़ाती हो और एक ख़ुद हिदायत का मोहताज हो, तो इनमें से कौन है? तुम्हारी अक़ल क्या कहती है, किसकी पैरवी करनी चाहिए, किसका इत्तबा करना चाहिए? हर इंसान की अक़ल ये कहेगी कि जिसकी ज़ात ऐन हिदायत हो उसकी इत्तबा और उसकी पैरवी करनी चाहिए। एक सलावत पढ़ दीजिए मुहम्मद व आल मुहम्मद पर। कल की गुफ्तगू में आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि हिदायत की दो किस्में हैं, एक हिदायत तकमीनी है, एक हिदायत तशरीही है। हिदायत तकमीनी जो इंसान की मादियात को पूरा करती है, हर मौजूद जो इस कायनात में खुदावन्ने करीम ने खल्क किया है उसको राह तकामुल पर किस तरीके से ज़िंदगी बसर करके अपनी ज़िंदगी को कमाल तक ले जाना है मादी एतबार से, इस हिदायत को कहा जाता है हिदायत तकमीनी। कल कुछ मिसालें आपकी खिदमत में अर्ज़ की थी कि जितने जानवर इस दुनिया में पाए जाते हैं वो अपनी ज़िंदगी का सामान किसी से सीखते नहीं हैं, वो ज़िंदगी गुजारने का सलीका किसी से सीखते नहीं हैं यहाँ पर आकर, बल्कि खुदा ने उनकी फितरत में वदियत कर दिया है। शहद की मक्खी सीखती नहीं है छत्ता बनाना, खुदा ने उसकी फितरत में रख दिया है, उसके ऊपर वही कर दी है। इसी तरीके से और जितने जानवर हैं, बल्कि हत्ता इंसान को किस तरीके से ज़िंदा रहना है, किस तरीके से अपनी मादियात को पूरा करना है, ये इंसान को सिखला कर भेजा है खुदावंद करीम ने, इंसान ने आकर सीखा नहीं है। ये अलग बात है कि क्योंकि इंसान को हिदायत तकमीनी के साथ साथ अक़ल भी अता की गई है, तो लिहाजा उसमें जो 1400 साल पहले या मिसाल के तौर पर ज़माने आदम में इंसान जिस तरीके से घर बनाता था आज उस तरीके से नहीं बनाता है, लेकिन घर बनाता है। ये एक हिदायत है कि देखो अगर तुम्हें रहना है तो तुम्हें अपने लिए घर बनाना पड़ेगा, अगर अपनी भूख को मिटाना है तो अपनी ग़िज़ा को तलाश करना पड़ेगा। ये हिदायत किसने दी है? ये हिदायत खुदावंद करीम ने इंसान को दी है, इस हिदायत को हिदायत तकमीनी कहा जाता है। ये हिदायत आम है, हर मौजूद की है। इस हिदायत तकमीनी की एक किस्म है जिसको हिदायत तकमीनी ख़ास कहा जाता है, जो फ़कत इंसानों से मुख्तस है। वो हिदायत क्या है? उस हिदायत को फितरी हिदायत कहा जाता है या तौहीद फितरी कहा जाता है। खुदा ने हर इंसान को अक्ल दे के भेजा है, अक्ल से नवाजा है, हर इंसान की फितरत में अपने वजूद को रख दिया है खुदावंद करीम ने। लिहाजा जब इंसान किसी मुश्किल में घिरता है, अगर इंसान किसी ऐसी जगह पर घिर जाए कि जहाँ पर सारे दरवाजे बंद हो जाएं नजात के, तब भी इंसान को उम्मीद होती है कि कोई एक हस्ती ऐसी है जो मुझे बचा लेगी, उसी एक हस्ती का नाम खुदावंद करीम है। और ये उम्मीद जो इंसान के अंदर पैदा हो रही है, इसी उम्मीद को हिदायत फितरी कहा जाता है, तौहीद फितरी कहा जाता है। खुदावंद करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا। ए हबीब, याद करो उस वक्त को
कि जब हमने बनी नौए आदम से एहद लिया, मीसाक लिया आलम ज़र में, आलम ज़र में तमाम इंसानों से अल्लाह ने एक एहद लिया। वो एहद क्या था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ। कालू बला, तमाम इंसानों ने कहा कि रब्बुल आलमीन तू ही हमारा परवरदिगार है। शहिदना, और हम इसकी शहादत भी देते हैं। ये जो अहद है इसको हिदायत फितरी या तौहीद फितरी कहा जाता है। फ़ाइदा रकिबू फिल फुल्क दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन फलम्मा नज्जाहुम इलल बर इदा हुम युशरिकून। ये जो मुशरिकीन है, जब इनकी कश्ती समंदर में भंवर में फंसती है तो अल्लाह को मुखलिसाना पुकारते हैं, इसलिए कि इनको मालूम है कि अभी भी कोई एक हस्ती है जो हमें नजात दे सकती है, लिहाजा अल्लाह को मुखलिसाना खालिसतन अल्लाह को पुकारते हैं। फलम्मा नज्जाहुम इलल बर, लेकिन जब खुदावंद करीम इनको साहिल पे ले आता है, इज़ा हुम युशरिकून, ये दोबारा शिर्क करना शुरू हो जाते हैं। ये जो फितरी हिदायत है या तौहीद फितरी जिसका नाम दिया गया है या जिसको अकल कहा गया है, फितरतुल्लाहि अल्लती फतरन्नास अलैहा, अल्लाह की फितरत वो है कि जिस पर अल्लाह ने लोगों को खल्क किया है। हर इंसान तौहीद फितरी पर खल्क हुआ है, मुमकिन नहीं है। इसलिए खुदावंद करीम तकरीबन 6 आयत इस मजमून की मिलती हैं कुरान मजीद में। लइन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ध लयकूलुन्नल्लाह। ए हबीब, अगर आप इन काफिरों से मुशरिकीन से सवाल करें, मन खलक़स समावाति वल अर्ध, कौन है कि जिसने ज़मीन और आसमानों को खल्क किया है, लयकूलुन्नल्लाह, तो ये ज़रूर क्या उठेंगे कि अल्लाह है कि जिसने ज़मीन और आसमान को खल्क किया है। इसलिए कि इस सवाल का कोई जवाब सिवाय लफ्ज़ अल्लाह के है ही नहीं, कोई जवाब। अब वो अल्लाह कौन है, उसके मिसदाक में ये लोग गुमराह हैं। वो अल्लाह कौन है, लेकिन सब जानते हैं कि कोई एक ऐसी ज़ात है जो इतनी बाकमाल ज़ात है कि जिसने हम सबको खल्क किया है, जो हम सब से बालतर ज़ात है। अब वो ज़ात कौन है, कोई कहता है कि सितारे हैं, कोई कहता है कि चांद है, कोई कहता है कि मिसाल के तौर पर ये नेचर है, तबीयत है, लेकिन कोई तो है कि जिसने हमें खल्क किया है। वो कोई जो है जिसने सबको खल्क किया है वो खुदावंद करीम, इसी को तौहीद फितरी और हिदायत फितरी कहा जाता है। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। ये जो हिदायत फितरी है या तौहीद फितरी है, ये फ़कत मुख्तस है इंसानों के साथ, जानवरों से, जमादात से, नबातात से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। वो जो आम हिदायत तकमीनी थी वो आम थी, सबके साथ थी, लेकिन ये तौहीद फितरी मुख्तस है इंसान को, अक्ल अता की गई, शऊर अता किया गया इंसान को, दीगर मौजूदात को ये हिदायत नहीं दी गई। ये हिदायत भी इजबारी है, इजबारी का मतलब ये कि इंसान की फितरत में रख दी गई है, इंसान की खिलकत में रख दी गई है। ऐसा नहीं है कि इंसान ने अपने इरादे से इसको अपनाया है, ये इजबारी है। हर इंसान के नफ्स में, हर इंसान की फितरत में तौहीद को रख दिया गया, परवरदिगार के वजूद पर दलील को रख दिया गया। अब इसके बाद का जो मरहला है, जब इंसान अपनी इस फितरत की आवाज़ पर लब्बैक कहता है, लब्बैक जब इंसान कहता है तो फिर खुदावंद करीम इंसान का हाथ थामता है। वल्लदीना हतदौ ज़ादहुम हुदन, वो लोग जो हिदायत पा गए, खुदावंद करीम उनकी हिदायत में इजाफा फरमाता है। यानी जब वो एक कदम आगे बढ़ते हैं तो फिर खुदावंद करीम उनका हाथ थाम लेता है। ये वाली जो हिदायत है, जो तौहीद फितरी के बाद वाली हिदायत है, इसको कहा जाता है हिदायत जज़ाई। यानी जब इंसान अपनी फितरत की आवाज़ पर लब्बैक कहे तो फिर खुदावंद करीम उसकी हिदायत करता है, उसका हाथ पकड़ लेता है, फिर उसकी हिदायत आगे की तरफ होती है। लेकिन जो शख्स अपनी फितरत की आवाज़ पर लब्बैक ना कहे, अपनी फितरत से मुंह मोड़ ले, तो फिर खुदावंद करीम उनके लिए इशार फरमाता है कि लकद ज़रअना ले जहन्नम कसीरम मिनल जिन्न वल इंस, हमने जहन्नम के लिए बहुत से इंसानों और जिनों को खल्क किया। जहन्नम के लिए क्यों खल्क किया,
لہم قلوب لا یفقہون بہا, ان کے پاس عقلیں تو ہیں, قلوب سے مراد یہاں پہ عقل ہے, ان کے پاس عقلیں تو ہیں لیکن اس عقل سے سمجھتے بوجھتے کچھ نہیں ہیں, عقل سے کچھ کام نہیں لیتے. لہم اعین لا یبصرون بہا, ان کے پاس آنکھیں ہیں لیکن ان آنکھوں سے دیکھتے نہیں ہیں, عبرت نہیں لیتے, یعنی دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے خلقت کے نظارے دیکھ رہے ہیں اس کے باوجود خدا کی وحدانیت کا انکار کر رہے ہیں. لہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا, ان کے پاس کان تو موجود ہیں لیکن کان سے سنتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل, یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی مانند ہیں بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں. جانوروں سے بدتر کیوں ہیں؟ جانور کو خدا نے عقل عطا نہیں کی, جانور کو اللہ نے توحید فطری سے نہیں نوازا, اس انسان کو اللہ نے عقل عطا کی, اس کے باوجود یہ اپنی عقل کو استعمال نہ کرے تو یہ جانور سے بدتر ہے یا نہیں ہے؟ کہا کہ یہ جانور سے بدتر ہیں. اور یہ اتنے آگے بڑھ جاتے ہیں اپنے انکار میں کہ خداوند کریم کہتا ہے کہ فی قلوبہم مرض زادہم اللہ مرضا, ان کے دلوں میں مرض ہے, اور جب مرض ہوتا ہے تو خداوند کریم ان کے مرض میں اور اضافہ کرتا ہے. وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے جب خدا کی ہدایت پر لبیک کہا تو خدا نے کہا کہ زادہم ہدن, خدا ان کی ہدایت میں اضافہ کرتا ہے, لیکن یہ لوگ ہیں کہ جب جانتے بوجھتے ہوئے انکار کرتے ہیں حق کا تو خداوند کریم کہتا ہے کہ ہم ان کے مرض میں اضافہ کرتے ہیں, یہاں تک کہ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں, ان کی آنکھوں پر پردے ڈال دیتے ہیں, پھر یہ کچھ سننے سمجھنے کے قابل نہیں رہتے. صمٌ بُکمٌ عُمْیٌ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ, آنکھوں سے دیکھنے کے قابل نہیں رہتے, کانوں سے سننے کے قابل نہیں رہتے, ان کی عقلیں جواب دے دیتی ہیں کچھ سمجھ نہیں پاتے ہیں. یہ وہ مرحلہ آتا ہے زانِ گرامی کہ جس سے انسان کو پناہ مانگنی چاہیے. اللہ کا بہت بڑا عذاب یہ ہے کہ اللہ کسی کے کانوں پر کسی کے دلوں پر پردے ڈال دے اور وہ حق کو سمجھ ہی نہ پائے, یہ بہت بڑا عذاب ہے. کربلا میں کیا ہوا, کتنی بار سید الشہداء نے خطبے دیے, کتنا نہیں سمجھایا, مسلمان تھے سب, عصر عاشور تک فاطمہ کا لال خطبے دیتا رہا, تم مجھے نہیں پہچانتے, میں کون ہوں, میں تمہارے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. یہاں تک کہ ایک خطبہ ملتا ہے کہ جس میں سید الشہداء فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ جو امامہ میں نے پہنا ہوا ہے یہ امامہ رسول اللہ کا امامہ ہے, یہ زرہ جو میں نے پہنی ہوئی ہے یہ زرہ رسول اللہ کی زرہ ہے, یہ سواری جس پر میں سوار ہوں یہ رسول اللہ کی سواری ہے, یہ تلوار جو میرے ہاتھ میں ہے یہ رسول اللہ کی تلوار ہے, تمہیں کیا ہوا ہے, کس سے لڑنے آئے ہو؟ لیکن اس کے باوجود یزیدیوں پر جنگ نہیں رہیں گی. کیوں؟ اس لیے کہ بہت سارے اسباب ہیں کہ جب انسان حق سے گریز کرتا ہے اور اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ پھر حق سامنے دکھلایا جا رہا ہوتا ہے اس کے باوجود وہ انکار کرتا ہے. خود مولا فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم ہے کہ میری باتیں تم پر اثر نہیں کریں گی, کیوں, بطونکم ملئت بالحرام, کیونکہ تمہارے پیٹ حرام سے بھر چکے ہیں. جب کسی کی غذا حرام ہو جائے تو انسان فقط یہ نہ سمجھے کہ میں غذا کھا لوں گا اور اس کے بعد مثال کے طور پر بیت الخلاء چلے جاؤں گا اور معاملہ ختم ہو جائے گا, نہیں, انسان کا وجود اسی غذا سے بن رہا ہے, انسان کی باڈی اسی غذا سے بن رہی ہے, جب حرام کھائے گا تو اس کی غذا اسی حرام سے پرورش پائے گی, اور جب حرام سے پرورش پائے گی تو کیسے ممکن ہے کہ ایک وجود جو حرام سے پرورش پایا ہو وہ حق کو قبول کر لے. صلاۃ پڑھ دیجیے محمد و آل محمد پر. اب بہت سی مثالیں ہیں تاریخ کی جو ہمیں ملتی ہیں کہ جنہوں نے ہدایت فطری کو لبیک کہا اور پھر اللہ نے ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کو کہاں سے کہاں پر لے گیا. دیکھیں یہ ہدایت کے مراحل ہیں, کوئی کسی مرحلے تک آتا ہے پھر دوبارہ گمراہی کی طرف چلے جاتا ہے. ہدایت ایسا نہیں کہ انسان ایک مرتبہ ہدایت پا گیا تو اب بس مرتے دم تک ہدایت پر ہے, نہیں. اسی لیے ہمیں پانچ وقت نماز جو ہم پڑھتے ہیں دو رکعتوں میں ہم سے دعا منگوائی گئی, اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم,
भाई हम सब मुसलमान हैं, सब नमाज पढ़ रहे हैं, सब विलायत मोहम्मद और आले मोहम्मद दिल में रखते हैं, उसके बावजूद हमसे कहलवाया जा रहा है इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम। क्यों? इसलिए कि ये हिदायत किसी वक्त भी इंसान के दिल से निकल जाती है। कुछ असबाब हैं इसके कि जिन असबाब की बिना पर इंसान हिदायत पर आकर दोबारा गुमराह हो जाता है। इर्तिदाद इसी को कहते हैं, मुनाफिकत इसी को कहते हैं। लेकिन कुछ ऐसी मिसालें मिलती हैं कि जिन्होंने अल्लाह की हिदायत पर जब लब्बैक कहा तो अल्लाह ने उनका ऐसा हाथ पकड़ा कि जिनमें एक मिसाल सलमान फारसी की है। सलमान फारसी के जिन्होंने सफ़र शुरू किया था सलमान फारसी से, जिनका इख्तिताम हुआ सलमान मोहम्मदी पर। कौन है जनाब सलमान फारसी? जनाब सलमान फारसी, मैं बिलखसूस जो अपने नौजवान सुनने वाले हैं उनको मैं सिफारिश करूंगा कि जनाब सलमान फारसी की जो हिस्ट्री है, जो तारीख़ है, उसको ज़रा मुताला करें। बहुत असबाक हैं, बहुत इबरत है जनाब सलमान फारसी की तारीख में। जनाब सलमान फारसी के, जिनका नाम असल नाम रोज़बे है, फ़ारस के रहने वाले हैं, ईरान के शहर के, रोज़बे उनका नाम है। जिस दीन से उनका ताल्लुक़ था वो ज़रतुश्त था, ज़रतुश्ती थे, आग परस जिसे कहा जाता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि नहीं, ये दीन गलत है, तो उन्होंने सफ़र किया, दीन की खातिर सफ़र किया। कहाँ? ईरान से शाम। आजकल के दौर का सफ़र नहीं है कि जहाँ इंसान एक दिन में मिसाल के तौर पर कहीं से कहीं पहुंच जाता है। दीन की खातिर सफ़र किया, ये बहुत बड़ी बात है ज़ारी ग्रामी। आज हम लोग चाहते हैं कि दीन हमारी प्लेट में मिल जाए, अगर कोई मसला भी हमें दरकार हो तो जहमत नहीं करते कि मिसाल के तौर मुश्तहिद की तौजील मसाइल की किताब खोल लें। नहीं, व्हाट्सएप दिया हुआ है किसी आलिम को, मिसाल के तौर पर कहा कि ये मसला बयान फरमा दें, उसने बयान कर दिया और हमने उस पर अमल कर लिया। अगर इमरजेंसी हो तो कोई मसले की बात नहीं है, लेकिन बहरहाल ये जो किताब से दूरी है बिलखसूस हमारे नौजवानों की, ये गुमराही की तरफ ले जा रही है। बहरहाल जनाब सलमान फारसी ने सफ़र किया दीनी मसले की खातिर, रोज़गार की खातिर नहीं, मईशत की खातिर नहीं, दीनी मसले की खातिर के हक को पहचान सकूं। ईरान से सफ़र किया, शाम पहुँचे, शाम में मसीहत को इख्तियार किया, मसीही मज़हब को, शाम में ही ज़िंदगी बसर करते रहे। यहाँ तक कि उनको मालूम हुआ कि हिजाज में एक शख्स है कि जिसने नबूवत का दावा किया है, और जो मसीह उलमा थे उनसे और जो किताबें थीं उनमें जनाब सलमान ने पढ़ चुके थे कि आखिरी नबी की निशानियाँ क्या क्या हैं। तो पता चला कि हिजाज में एक शख्स है कि जिसने नबूवत का दावा किया है। अब शाम से दोबारा जनाब सलमान फारसी ने सफ़र शुरू किया हिजाज का, ईरान से पहले शाम गए, शाम से दोबारा हिजाज यानी अरबिस्तान यानी मदीना मुनव्वरा का। मदीना मुनव्वरा में आते आते रास्ते में क्या हुआ कि बनी कल्ब वालों से कहा कि मुझे अरबिस्तान या हिजाज पहुँचा दो। बनी कल्ब वालों ने अपने अहद को तोड़ दिया, उनके साथ खयानत की और यहूदियों को फ़रोख कर दिया, यहूदी के ग़ुलाम बन गए जनाब सलमान फारसी। लेकिन मदीने पहुंच गए, जब मदीने पहुंचे तो जनाब सलमान फारसी ने कहा कि नबूवत की तीन निशानियां हैं। एक निशानी ये है कि जो रसूल है वो सदका नहीं खाता है, तोहफे को कबूल करता है, और उसके दोनों बाजुओं के दरमियान मोहर नबूवत है। एक दिन जनाब सलमान फ़ारसी ने रसूलुल्लाह को कुछ खजूरें पेश किए और कहा कि ये सदका है, रसूलुल्लाह ने खाने से इनकार कर दिया। दूसरे दिन दोबारा खजूरें पेश किए, कहा कि या रसूलुल्लाह ये तोहफा है, रसूलुल्लाह ने तनावुल फरमाई। अब दो अलामतें पूरी हो गईं, तीसरी अलामत रह गई थी। अब जनाब सलमान रसूल खुदा के पीछे पीछे चल रहे हैं कि किसी तरीके से आबा हटे और मैं मोहर नबूवत को देखूँ। इतने में रसूलुल्लाह ने सलमान की तरफ़ देखा और मुस्कुराए, सलमान क्या तीसरी निशानी भी देखना चाहते हो? अल्लाह के रसूल ने अबा हटाई और जनाब सलमान ने मोहर नबूवत का मुशाहदा किया और इस्लाम ले आए। अब इस्लाम ले आए लेकिन अभी तक हैं ग़ुलाम यहूदी के। जनाब सलमान को आज़ाद कराया रसूलुल्लाह ने, वो मौजज़ा भी आप सुनते हैं। अल्लाह आप सबको मदीने की ज़ियारत नसीब फरमाए। वो बाग के जहाँ पर जनाब सलमान फ़ारसी काम किया करते थे,
अल्लाह के रसूल ने मौजज़े से हज़ार दरख्त, उस यहूदी ने कहा कि आप हज़ार खजूर के दरख्त दें तो मैं जनाब सलमान को आज़ाद कर दूंगा, यानी आपको बेच दूंगा और फिर आप जो चाहे करें। तो अल्लाह के रसूल खजूर खाते जाते थे और गुठलियों को ज़मीन में बोते जाते थे और वो गुठलियाँ दरख्त बनती जाती थी। हज़ार दरख्त इस तरीके से उस यहूदी को दिए, जनाब सलमान को आज़ाद कराया और फिर अल्लाह की राह में आज़ाद कर दिया। अब लोग कुछ अफराद की फजीलत का पलड़ा भारी करने में इतने आगे निकल गए हैं कि रसूलुल्लाह की फजीलत को भी उनके हिस्से में डाल देते हैं। ये रसूलुल्लाह की फजीलत है, तारीख से साबित है कि जनाब सलमान को आज़ाद कराने वाली हस्ती जनाब रसूल खुदा थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब सलमान को आज़ाद कराया गया। फिर उसके बाद जब महाजरीन और अंसार के दरमियान अक़्द उख़ूवत हुआ, आपस में भाई भाई बनाया गया, तो जनाब सलमान को जनाब अबू ज़र का भाई बनाया गया। अब यहाँ पर भी कुछ तारीख़दान डंडी मारते हैं और कहते हैं कि असलन कोई ऐसा अक़्द उख़ूवत हुआ ही नहीं, जैसे इब्न तैमिया है, इब्न तैमिया कहता है कि ऐसा कोई अक़्द उख़ूवत नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ, इनकार किस वजह से है? सहाबा के दरमियान अक़्द उख़ूवत हुआ है, महाजिर और अंसार को एक दूसरे का भाई भाई बनाया है रसूलुल्लाह ने, तो फिर इनकार किस वजह से है? इनकार इस वजह से है कि जब सबको एक दूसरे का भाई बना दिया तो मौलाए कायनात ने कहा कि या रसूलुल्लाह, क्या मेरा कोई भाई नहीं है? कहा, ए अली अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, ए अली तू दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है। तो इनकार इस वजह से है कि अल्लाह के रसूल ने जिसको भाई बनाया था, जिन दो अफराद को, उन दो अफराद के मिजाज को देखते हुए उनको भाई बनाया। सलमान का मिजाज अबू ज़र से मिलता था तो इसलिए सलमान को भाई बनाया अबू ज़र का। मिकदाद का मिजाज मिसाल के तौर पर जनाब अम्मार से मिलता था तो मिकदाद को जनाब अम्मार का भाई बनाया। किसी और का मिजाज किसी और से मिलता था तो उसको उसका भाई बनाया। सहाबा में से कोई था ही नहीं कि जिसका मिजाज रसूलुल्लाह से मिले सिवाय अली इब्न अबी तालिब के। तो अक़्द उख़ूवत कायम हुआ और जनाब सलमान को भाई बनाया गया जनाब अबू ज़र का। फिर उसके बाद जनाब सलमान आगे बढ़ते गए। देखिए सफ़र कहाँ से शुरू हुआ था, आतश परस्ती से, फिर मसीहत, फिर इस्लाम, इस्लाम में सहाबियत। अब सहाबी के मर्तबे पर आ गए, लेकिन सहाबी के मर्तबे पर रुके नहीं। अल्लाह ने अगर किसी सहाबी के लिए कहा है कि ये हम अहले बैत में से है तो फ़कत सलमान है, सलमान व मिन्ना अहलल बैत, सलमान हम अहले बैत में से है। तो इसका मतलब ये है कि जो लोग ये समझते हैं कि सहाबियत और अहले बैत का रुतबा बराबर है तो इस हदीस का कोई फ़ायदा ही नहीं है। जनाब सलमान तो पहले ही सहाबी थे तो इसका मतलब है कि कोई तो मकाम और मर्तबा है अहले बैत का कि जब सहाबियत उस मकाम पर आती है तो फजीलत पैदा करती है। सलात पढ़ दीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। कहा कि सलमान हम अहले बैत में से है और फिर इसके बाद सलमान फ़ारसी से सलमान मोहम्मदी हो गए, क्योंकि जनाब सलमान का ताल्लुक अजम से था तो अरब और अजम में वैसे ही बहुत लगती थी। सहाबा कराम भी इतना पसंद नहीं करते थे जनाब सलमान को कि सलमान हमारे बराबर में बैठकर खाना खाए या हमारे बराबर में बैठकर मिसाल के तौर पर नमाज पढ़े। तासुब था, अरब का तासुब, अरब जाहिलियत का तासुब था। तो एक दिन जनाब सलमान की किसी से कुछ नोक झोंक हो गई तो उसने ऐसी हकारत से कहा, जनाब सलमान को हकारत से कहा कि मन अंता वमा अंता, तू क्या है, तेरी औकात क्या है? जनाब सलमान से कहा कि तू क्या है, तेरी औकात क्या है? जनाब सलमान ने जवाब दिया। अब देखिए कि जनाब सलमान मारफत के किस मरहले पर आ गए। फरमाया कि अव्वली व अव्वलुका नुतफतुन कदीरा, तू कह रहा है कि मेरी औकात क्या है, तो मेरी और तेरी इब्तिदा एक गंदा नुतफ़ा है, तू भी उसी गंदे नुतफ़े से पैदा हुआ है, मैं भी उसे गंदे नुतफ़े से पैदा हुआ। व आखिरी व आखिरों का जीफतुन मुंतनेता, और मेरी और तेरी आखिरत यानी एंड, इब्तिदा एक गंदा नुतफ़ा और इंतहा क्या है, मेरी और तेरी इंतहा क्या है कि हम दोनों एक बदबूदार मुर्दार में तब्दील हो जाएंगे।
जब मरेंगे तो हम मुर्दार हो जाएंगे जिससे बदबू आएगी। तो इब्तिदा और इंतहा तेरी और मेरी बिल्कुल बराबर है, कोई फ़र्क नहीं है। फिर फ़र्क क्या है? काफ़ा इज़ा काना यौमुल क़ियामा व नुसिबतिल मवाज़ीन, जब क़यामत का दिन आएगा और तराजू में वज़न किया जाएगा। फ़मन सकुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवल करीम, बस जिसका नाम आमाल का पलड़ा भारी होगा वही करीम होगा। वमन खफ़त मवाज़ीनुहु फ़हुव मिनल लईम, और जिसका नाम आमाल का पलड़ा कम वज़न होगा वही लईम और पस्तर होगा। तो उसने सवाल ये किया था कि तू कौन है और तेरी औकात क्या है। जनाब सलमान ने जवाब दिया कि देखो, औकात का तायुन आमाल से होता है, न मालो दौलत से होता है, न कबीले से होता है, न रिश्तेदारी से होता है, किसी चीज़ से इंसान की औकात का तायुन नहीं होता। औकात का तायुन इन्नमा अकरमकुम, तुम में सबसे बेहतरीन और तुम में सबसे खुदावंद करीम के लायक तरीन शख्स वो है कि जो तुम में सबसे ज़्यादा मुत्तकी और परहेजगार है। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। ये जनाब सलमान फ़ारसी, जनाब सलमान फ़ारसी की ज़िंदगी भरी हुई है इबरतों से, अगर हम उससे इबरत लेना चाहें। एक सहाबी है, वो कहता है कि हम जनाब सलमान के पास चले गए और खाने का वक्त हो गया, तो जनाब सलमान ने कहा कि लौला नहा रसूलुल्लाह अन तकल्लुफ़े लतकल्लफ्तु लकुम, अगर अल्लाह के रसूल ने तकल्लुफ़ से मना ना किया होता तो मैं तुम दोनों के लिए कुछ तकल्लुफ़ करता। तकल्लुफ़ से मुराद ये है कि मिसाल के तौर पर अब मेहमान आ गए हैं तो अब क्या करें, बिरयानी बनाएं, मिसाल के तौर पर कौरमा बनाएं, क्या बनाएं उनके लिए। अब ये भी इस्लामी एक तरीक़ेकार है, अहले बैत ने सिखलाया है कि देखो, जब बिन बुलाए मेहमान आ जाए तो घर में जो पका हो उसको दे दो, और अगर बाकायदा किसी को दावत दी है तो फिर अपनी शान के मुताबिक अहतमाम करो। ये अहले बैत का तरीक़ेकार है। अब ये मेहमान है, बिन बुलाए मेहमान है, जनाब सलमान ने रोटी और नमक ला के रख दिया, कहा बिस्मिल्ला। तो आने वाले ने कहा कि अगर इस नमक के साथ एक जड़ी बूटी होती है जिसको सातर कहा जाता है अरबी में, आजकल उसको ज़ातर भी कहते हैं या ज़ाफ़र भी कहते हैं, चौलाई नुमा एक सब्ज़ी होती है जिसको खुश करके खाया जाता है, जड़ी बूटी है, उसको नमक में डाल के, कहा अगर वो जड़ी बूटी भी अगर हमारे साथ होती इस खाने के साथ, रोटी और नमक के साथ, तो तरह मज़ा आ जाता। जनाब सलमान ने कुछ नहीं किया, गए बाज़ार, अपने वो बर्तन साथ लिया कि जिससे वज़ू करते थे, उस बर्तन को गिरवी रखवाया, कहा इस बर्तन को रख लो और मुझे वो जड़ी बूटी दे दो, जब मैं तुम्हें पैसे लौटा दूं तो ये बर्तन मुझे वापस कर देना। यानी इतनी हालत ख़राब थी इक्तिसादी हवाले से जनाब सलमान की। बहरहाल वो जड़ी बूटी मिल गई, खाना खा लिया। जब खाना खा लिया तो उस सहाबी ने कहा कि अब बहुत से लोग होते हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह भी इस अंदाज़ में बोलते हैं कि उनसे गुरूर और तकब्बुर झलक रहा होता है। कहा कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कन्नाना बिमा रज़ाकना, तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार के लिए कि जो उसने हमें रिक्स दिया उस पर हमें काने ठहराया। जनाब सलमान ने कहा कि अगर तुम अपने रिक्स पर कनात करते तो आज मेरा बर्तन गिरवी ना रखा होता, मैं बर्तन को गिरवी रख कर आया हूँ, किस कनात की बात कर रहे हो। तो ये जनाब सलमान इस तरीके से सलमान मोहम्मदी हुए हैं। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। पैज़ा निगरामी, इससे ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा। माह मुहर्रमुल हराम, आठवें इमाम फरमाते हैं कि मुहर्रम वो महीना था कि जिसमें ज़माना जाहिलियत के लोग अपनी जंगों को रोक दिया करते थे, जंग नहीं किया करते थे। अरब के जाहिल भी उनके नज़दीक मुहर्रम मोहतरम वाला महीना था, कितनी जानी दुश्मनी क्यों ना हो अपनी जंगों को रोक दिया करते थे। लेकिन ऐ शख्स, इसी मुहर्रम में हमारे जद का गला काटा गया, इसी मुहर्रम में हमारे जद का लाशा पामाल हुआ, इसी मुहर्रम में हमारे जद के खेमों को लूटा गया। इन्ना यौमल हुसैन कद अक्रह जुफूनना,
हुसैन के दिन ने यानी आशूर के दिन ने हमारी आँखों की पलकों को ज़ख्मी कर दिया है। इस जुमले का मतलब आप समझते हैं, किसी की आँखें और उसकी पलकें, पलकें कब ज़ख्मी होती हैं? आप तसव्वुर कीजिए कि इंसान कितना गिरिया करे कि उसकी पलकें ज़ख्मी हो जाएं। का हुसैन पर हमने इतना गिरिया किया है कि हमारी पलकें ज़ख्मी हो गई हैं। शबे जुमा अज़ान गिरामी, शबे ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। अरबअत आलाफ मलकिन शुअथुन गुब्र इंद कब्रिल हुसैन यबकूनहु इला यौमिल क़ियामा। छठे इमाम फरमाते हैं 4000 मलाइका इमाम हुसैन की कब्र पर मौजूद है। उनकी हालत क्या है? शुअथुन गुब्र, उनके बाल गर्द आलूद हैं, वो परेशान हैं, जैसे मुसीबत ज़्यादा कोई शख्स होता है, मुसीबत ज़्यादा हालत में है। और उनका काम क्या है? यबकूनहु इला यौमिल क़ियामा। ये 4000 मलाइका क़यामत तक हुसैन पर गिरिया करते रहेंगे। कैसी मज़लूमियत थी ज़ाने गिरामी, ये कैसी मज़लूमियत थी कि मलाइका ने अलग गिरिया किया, जिनों ने अलग गिरिया किया, अम्बिया ने अलग गिरिया किया, सैयदुल मुरसलीन ने अलग गिरिया किया, सैयदतुन निसाइल आलमीन ने अलग गिरिया किया, सैयदुल वसीयीन ने अलग गिरिया किया। कैसी मुसीबत थी कि जिस पर आसमान ने भी गिरिया किया, जिस पर ज़मीन ने भी गिरिया किया। हम जानी गिरामी, शबे जुमा है, चाहता हूँ कि हुसैन की सबसे बड़ी मुसीबत को आपकी खिदमत में पेश करूँ। जानते हैं आशूर के दिन हुसैन की बड़ी मुसीबत क्या थी? हुसैन की बड़ी मुसीबत ये थी कि जब एक बूढ़े बाप के सामने एक जवान बेटा आया और कहा कि बाबा मरने की इजाज़त चाहिए, मुझे नहीं मालूम कि उस बूढ़े बाप ने किस दिल से जवान बेटे को इजाज़त दी होगी, लेकिन बहरहाल इजाज़त दे दी। जब इजाज़त मिल गई तो एक मर्तबा अली अकबर खैमे में आए। रिवायत कहती है कि जैसे ही खैमे में आए, तमाम बीबियों ने अली अकबर के गिर्द घेरा बना लिया और एक जुमला कहा, अली अकबर इरहम गुरबतना, अली अकबर हमारी गुरबत पर रहम करो, हमें किसके सहारे छोड़े जा रहे हो, हम में तुम्हारी जुदाई की ताकत नहीं है। अली अकबर बाहर निकलते थे, खैमे का पर्दा उठता था, दोबारा गिरता था, फिर उठता था, फिर गिरता था, यहाँ तक कि रावी कहता है कि अली अकबर खैमे से ऐसे बाहर निकले कि जैसे किसी जवान का लाशा निकलता है। अजरुकुम अल्लाह, अली अकबर मैदान में गए जंग की, न जाने कितने यजीदियों को वासिले जहन्नुम किया, लेकिन एक मर्तबा प्यास का गलबा हुआ, दोबारा पलटे अपने वालिदे गिरामी के पास और कहा कि या अबती इन्नल अतश कद कतलनी, ए मेरे बाबा, ये प्यास मुझे मारे देती है, ये ज़िरा की संगीनी मुझे मारे देती है। जानते हैं बूढ़े बाप ने क्या कहा? कहा, ए अली अकबर, इस बूढ़े बाप पर किस कदर गिरा है कि जवान बेटा कुछ मांगे और बूढ़ा बाप ना दे सके। एक मर्तबा मेरे मौला ने अपनी जबान को अली अकबर के मुंह में रख दिया। अब रिवायत में ये जुमला तो नहीं मिला, लेकिन दिल कहता है कि ऐसा ही हुआ होगा कि जैसे ही अली अकबर ने अपने बूढ़े बाप की जबान को चूसा होगा, एक मर्तबा बाहर निकाल दिया होगा, कहा, बाबा जान, आपकी जबान तो मुझसे भी ज़्यादा खुश्क है। अरे वो हुसैन जो सुबह से शाम तक लाशें उठा उठा कर बूढ़ा हो गया। एक मर्तबा अली अकबर दोबारा पलटे और शुजात के साथ जंग लड़ रहे हैं, यहाँ तक कि मुनकिस बिन मुर्रा कहता है कि पूरे अरब का गुनाह मेरे ऊपर है, अगर मैंने इस जवान के बूढ़े बाप के दिल पर इस जवान का गम न दिया। यहाँ तक कि उसने मौका देखा और मौका देखकर एक मर्तबा नेजा मारा, नेजा अकबर के सीने में पेवस्त हो गया। अरे किसी शकी ने एक सर पर वार किया, अली अकबर के सर से खून का फव्वारा रोशन हुआ, अली अकबर ने अपनी दोनों बाहों को सवारी की गर्दन में डाल दिया, अली अकबर के खून एक मर्तबा सवारी की आंखों में गया,
अरे सवारी को कुछ नजर ना आया, सवारी अली अकबर को नरगाह आदा में ले गई। इसके बाद रिवायत का जुमला है, फकत अऊहु इरबन इरबा, अरे हर एक ने हुसैन के लाल पर ऐसा वार किया कि अली अकबर को टुकड़े टुकड़े कर डाला। यहाँ तक कि अली अकबर जीन से जमीन पर आए, एक मर्तबा सभा दी, अस्सलामु अलैका या बच्चा। अरे जनाबे सकीना कहती है, अरे मैं अपने बाबा को देख रही थी, अरे जैसे ही अली अकबर की सदा मेरे बाबा के कानों पर पड़ी, एक मर्तबा बूढ़ा बाप जमीने करबला पर गिर गया। जमीने करबला पर ऐसे हाथ मारता था जैसे कोई बूढ़ा रास्ता तलाश करता हो। अरे हुसैन ने अकबर के लाशे की तरफ जाना शुरू किया, लेकिन बूढ़ा बाप कभी उठता था कभी गिरता था। लेकिन रिवायत कहती है, अरे हुसैन से पहले एक बीबी हुसैन अली अकबर के लाशे पर पहुंची। उस रावी ने सवाल किया, अरे क्या ये बीबी अली अकबर की माँ है? कहा, नहीं, ये अली अकबर की माँ नहीं है, मगर वो है कि जिसने अली अकबर को माँ जैसा पाला है। अरे ये अली अकबर की भूपी जैनब है। अरे हुसैन लाशे पर पहुंचे, अरे एक मर्तबा बूढ़े बाप ने अपना रुखसार जवान बेटे के रुखसार पर रखा, अरे इब्राहिम खलील आकर देखो, ना अली अकबर के आंखों में पट्टी है ना हुसैन के आंखों में पट्टी है। अरे अब जो हुसैन ने अली अकबर के सीने से बर्ची का फल निकाला, अरे जवान का जिगर अली अकबर का जिगर उस बर्ची में पेवस्त होकर बाहर निकल आया। अरे हाय बूढ़े बाप ने जब जवान बेटे का लाशा उठाना चाहा, अरे बूढ़े बाप से जवान बेटे का लाशा ना उठा। अरे सदा दी बनी हाशिम के बच्चों आओ, अरे बूढ़े हुसैन से जवान अली अकबर का लाशा नहीं उठा। ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون